देख सकते हैं ये मेरा 18 मॉडल प्लेट सीट का यहाँ पे कनेक्शन कर दिए हैं। देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पे मैं एक मिनी एमसीबी लगाए हैं, एक इंडिकेटर लगाए हैं। इसमें 8 स्विच का पॉइंट दिए हैं, मतलब बल्ब का पॉइंट है। और यहाँ पे 10 एम्पियर का 2 सॉकेट है और एक 20 एम्पियर का सॉकेट है और एक 20 एम्पियर का स्विच है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरा कनेक्शन है। इधर जो मेरा हरा वाला वायर है ये मेरा न्यूट्रल का है। ये मेरा वाइट वाला वायर है जो मेरा इन्वर्टर का है। ये मेरा पीला वाला वायर है जो फेस का है। ये जो लाल वाला पॉइंट है ये देख सकते हैं, ये सारा पॉइंट है बल्ब का। देख सकते हैं ये